सो गाइस, जब मैं पहले पीसी बिल्ड के वीडियोस बनाता था ना, तब आपका प्यार बहुत ज़्यादा मुझे मिला करता था और इसीलिए गाइस आज मैं दोबारा आपके लिए ना एक पीसी बिल्ड की वीडियो लेके आऊँ। और गाइस ये मार्केट आपको पता है गाइस, पीसी पार्ट्स का जो मार्केट है एकदम आसमान छू रहा है। एक्चुअली बताओ तो आसमान फाड़ के ऊपर जा चुका है। जो ग्राफिक्स कार्ड आपको 15-16 हज़ार के मिलते थे ना, आज वही ग्राफिक्स कार्ड आपको कम से कम 24-25 हज़ार में मिल रहे हैं। इतना ज़्यादा प्राइस बढ़ चुका है। इस महंगाई के दौर में भी ना आपके साथ मैं हूँ। तो गाइस आज मैं आपको बताने वाला हूँ सिर्फ एक 20,000 का गेमिंग पीसी बिल्ड। सो हे गाइस, मैं अगर आज मैं आपको बताऊंगा 20,000 का गेमिंग पीसी बिल्ड। तो गाइस चलो करते हैं शुरू। तो गाइस महंगाई के दौर में तो आप समझ ही गए हो कि एक अलग से ग्राफिक्स कार्ड लगाना हमारे लिए पॉसिबल नहीं हो पाएगा। तो हम इसके अंदर एक एपीयू यूज़ करने वाला है और जो एपीयू की प्राइसेस है ना, वो काफ़ी ज़्यादा बोल सकते हो वो भी बढ़ रखी है। लेकिन फिर भी गाइस जो AMD है ना, वो काफ़ी बजट में एपीयू बनाता है। तो इसके अंदर हम जो एपीयू यूज़ करने का वो आता है AMD की तरफ से AMD Athlon 3000G। गाइस ये जो है 2 कोर 4 थ्रेड के साथ आता है। हाइपरथ्रेडिंग सपोर्ट कर सकता है, मतलब अनलॉक कर दोगे तो 4 कोर 4 थ्रेड के साथ दौड़ेगा। और इसे यूज़ करने का एकमात्र रीज़न है कि ये एक एपीयू है, मतलब इसके अंदर आपको अलग से ग्राफिक्स कार्ड नहीं लगाना पड़ेगा। इसमें जो इंटीग्रेटेड ग्राफिक्स कार्ड आता है जो कि है वेगा 3 का, वो आपको गेमिंग करा देगा। मैं ये नहीं बोल रहा कि आप एकदम 1080p लेवल की 4K गेमिंग कर लोगे। हाँ गाइस, लेकिन बेसिक गेमिंग इजीली कर लोगे। आप GTA 5 खेल सकते हो 1080p लेवल पे, और जो हैवी गेम्स है जो कि आपको खेलने का वो आप 720p पे खेल सकते हो इसलिए। और एक 20,000 के गेमिंग पीसी से अगर आप एक गेमिंग कर ले रहे हो ना, GTA 5 जैसे गेम भी चला रहे हो, तो गाइस वो बहुत ज़्यादा एक वर्थ करता है। गाइस अब बात करें ना सेकंड चीज़ की, जो कि मदरबोर्ड, जिसके ऊपर हम पूरे कंपोनेंट लगाएंगे। तो गाइस मदरबोर्ड हम इसके अंदर कोई भी कंपनी का आप जो चाहो यूज़ कर सकते हो। गाइस ये टोटली में आपके ऊपर डिपेंड करता है, क्योंकि आपको जो कंपनी आपके लोकल में सस्ता मिले आप ले सकते हो। गीगाबाइट होता है, गैलेक्स बनाती है, गाइस आसूस बनाती है, काफ़ी सारी कंपनियां बनाती है। तो गाइस जो चाहो उस कंपनी का ले लेना। हाँ ध्यान रखना आपको कौन सी चिपसेट वाला लेना। आपको लेना A320 चिपसेट वाला मदरबोर्ड लेना है, जो गाइस आपको 3,500 के आसपास इजीली अवेलेबल हो जाएगा। गाइस इसके अंदर हम यूज़ करने वाले 8GB की रैम, DDR4 रैम, और गाइस इसके अंदर वही मेरा फेवरेट हमेशा की तरह D38 डाटा की रैम यूज़ करने वाले 3000 मेगाहर्ट्ज़ वाली 8GB की रैम, जिसकी गाइस प्राइस अराउंड 2900 आपको ऑफलाइन मार्केट में मिल जाएगा। गाइस इसके अंदर हम स्टोरेज के लिए ना SSD यूज़ करने वाले। SSD यूज़ करने का ना एकमात्र रीज़न है कि SSD ना गाइस सुपर फास्ट होती है। बोल सकते हैं हार्ड डिस्क से ना आपकी SSD 20 गुना ज़्यादा तेज़ होती है। जल्दी से रीड करेगी, जल्दी से राइट करेगी, जल्दी से कॉपी पेस्ट करेगी। इवन आपका जो बूट टाइम है काफ़ी ज़्यादा कम हो जाएगा। मैं बताऊँ, रैम बढ़ा दोगे ना तो आपको बोल सकते हो नोटिस नहीं होगा, डिफरेंस नोटिस नहीं होगा कि हमने रैम बढ़ाई। लेकिन अगर आप हार्ड डिस्क से SSD में स्विच होगा ना, तो आपको एकदम नोटिस हुआ कि हाँ भाई मैंने कंप्यूटर में अपग्रेड किया, इतना ज़्यादा वो फास्ट होता है। तो इसलिए आपको रेकमेंड करूँगा 240GB के SSD। गीगाबाइट की ले सकते हो, जेब्रॉनिक्स की ले सकते हो, क्रूशल की ले सकते हो, जिसकी चाहो उसकी ले सकते हो। 240GB की आपको SSD लेनी है, जिसकी प्राइस अराउंड 2500 आपको लोकल मार्केट में मिल जाएगा। गाइस भाई हमारा जो बोल सकते हो बिल्ड है ना, वो सस्ता है, लेकिन हम कुछ भी इसके अंदर ना कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करने वाले। इसलिए गाइस इसके अंदर दोबारा आपको बता दूं, इसके अंदर हम एक जो पावर सप्लाई यूज़ करेंगे वो भी ब्रांडेड यूज़ करने वाले, जो गाइस गीगाबाइट की तरफ से आती है। 450 वाट की पावर सप्लाई आती है, और साथ ही साथ में बता दूंगा ये 80+ ब्रॉन्ज सर्टिफाइड है। तो आप समझ सकते हो 2500 का PSU, जो कि एक अच्छी रिनाउंड कंपनी गीगाबाइट की तरफ से आता है और 80+ सर्टिफाइड है। इसकी पूरा मॉडल नंबर इसमें लिखा हो नीचे, आप देख लेना, अमेजोन पे सर्च से खरीद सकते हो। ये आपको सिर्फ 2500 का मिल जाएगा। अब गाइस बात आता है कैबिनेट का। कैबिनेट गाइस मैं आपको टोटली आपके ऊपर छोड़ता हूँ। मैं एक बात बताऊँ तो आप सोच रहे होंगे कि यार इसके अंदर एक सारा सा कैबिनेट यूज़ करना पड़े 20,000 के अंदर, लेकिन नहीं गाइस, इसके अंदर आप एक RGB कैबिनेट यूज़ कर सकते हो। आप देख सकते हो अभी भी 20,000 के अंदर हमारे पास तकरीबन 2500 रुपये बचे हुए, जिसके अंदर गाइस अच्छा सा एक RGB कैबिनेट ले सकते हो। एंटी स्पोर्ट की तरफ से आता है, एंटेक की तरफ से आता है, इवन जेब्रॉनिक्स के भी काफ़ी सारे आते हैं, जो गाइस आप ले सकते हो। काफ़ी सारे ऑप्शन आपको यहाँ दिख रहे होंगे गाइस, इनमें से जो चाहो आप वो ले सकते हो। काफ़ी ज़्यादा अच्छे कैबिनेट है, RGB कैबिनेट है, और 2500 के अंदर एक RGB कैबिनेट मिल जा रहा है 20,000 के बिल्ड के लिए। तो गाइस काफ़ी ज़्यादा एक बोल सकते हो अच्छी बात है, काफ़ी ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी। सो होप गाइस आपको बिल्ड पसंद है। गाइस बिल्ड पसंद है तो गाइस नीचे कमेंट कर देना। और हाँ गाइस, हम अभी बहुत सारे बिल्ड लाने वाले 20,000 से स्टार्ट किया है, 1 लाख तक जाएंगे। तो गाइस काफ़ी सारे बिल्ड लाने होते हैं। गाइस चैनल के साथ जुड़े रहना, और जो भी बिल्ड बताऊंगा ना वो एकदम बेस्ट होंगे प्राइस में, उससे अच्छा आपको कुछ नहीं मिलेगा, इतने अच्छे आपको मैं बताने वाला। और पूरे गाइस नहीं बताऊंगा, पुराने आपको नहीं बताऊंगा। होता है कि पुराने बता दूंगा ना तो आपको जरूरी नहीं कि जो पार्ट मुझे मिल गया उसी रेट में आपको भी मिल जाए, इसलिए जितने बताऊंगा नहीं बताऊंगा। अभी 20,000 से स्टार्ट किया, 1 लाख तक जाएंगे। और गाइस साथ ही साथ में गाइस वीडियो को लाइक करना नहीं भूलना। साथ ही साथ में गाइस बहुत मेहनत लगती है वीडियो को बनाने में, बहुत ज़्यादा मेहनत लगती है रिसर्च करने में, इसलिए बोला गाइस वीडियो को लाइक करना नहीं भूलना। साथ ही साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर देना। और गाइस कुछ भी आपको मजा आया, कुछ भी पूछना हो तो गाइस नीचे आप कमेंट कर सकते हो, जो पहला कमेंट होगा उसे पिन कर दूंगा। और कुछ क्वेरीज हो तो आप इंस्टाग्राम पे मुझे बोल सकते हो, DM भी कर सकते हो। तो बस गाइस आज के लिए इतना ही था। थैंक यू।